बिहार में बाढ़ का कहर जारी है। बाढ़ के कारण मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता ही जा रहा है, जिसको लेकर राज्य में बाढ़ से अब तक 73 लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं इस बीच पटना में आज फिर बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। तक आंकड़ा हमारे पास है, उसमें 73 डेथ हुए हैं और 9 घायल हैं। कोल इंडिया के जो हम लोगों ने मंगाए थे, उसमें जो 1000 कैपेसिटी का जो पंप था वो 1 मिनट के लिए चालू हुआ, उसके बाद वो काम ही नहीं कर पाया है। कुछ उसमें टेक्निकल फॉल्ट्स हैं। तो आज सुबह मैंने चेयरमैन कोल इंडिया से भी बात किया। उनके सर्विस इंजीनियर कलकत्ता से बाय एयर आ रहे हैं और उनका एक 500 का वो चल रहा है और एनटीपीसी के जो 2 पंप्स हैं वो चल रहे हैं रामपुर में। कल हम लोग दिन भर उसी इलाके में ही थे, अभी हम लोग जस्ट वहीं जा रहे हैं। तो हम लोग उम्मीद करते हैं कि वो अगर कोल इंडिया का आज 1000 वाला चालू हो गया तो वो काफ़ी हद तक पानी को, ये वहाँ का जो इलाका है राजेंद्र नगर, उस इलाके को काफ़ी हद तक आज शाम तक क्लियर कर देगा।